अगर आपको भी फुटस्टेप साउंड समझ नहीं आता और आप लोग कुछ इस तरीके से मर जाते हो तो टेंशन ना लो। मगर क्यों? क्योंकि यार कुछ सेटिंग्स आपको बताने लगा हूं जिसको करने से आपकी जो गेम है वो काफी इंप्रूव होने वाली है। खाओ माँ कसम। और यार कसम भी खा लेते हैं, लेकिन उससे पहले फॉलो वाले बटन को दबा देना। दबा दिया, आगे बोलो। आगे की बात यह है कि आप लोगों ने सेटिंग में आके ऑडियो वाले ऑप्शन पे टैप कर देना है। अब यहाँ पर आपको फायर आर्म और व्हीकल का ऑप्शन शो हो जाएगा, तो इन दोनों को आप लोगों ने 80 पे सेट कर लेना है। इसके बाद यार नीचे आपको एक और क्विक चैट वाला ऑप्शन शो हो जाता है, तो इसको भी आप लोगों ने 80 पे रख लेना है। इसके अलावा यार नीचे ही आपको माइक्रोफोन और स्पीकर वाला ऑप्शन भी शो हो जाता है, तो इन दोनों को भी आप लोगों ने 70 से 80 के दरमियान में रख लेना है। बाकी यार अगर आप मेरी तरह छड़े नहीं और आपके साथ कोई प्यारी बच्ची गेम खेलती है तो फिर आप लोगों ने प्री मेड वॉइस टॉगल वाला जो ऑप्शन है इसको इनेबल कर लेना है। अब यार इससे हो गई है कि आप दोनों निभा निभी की जो बातें हैं वो आपके दरमियान रहेंगी और मेरे जैसा तीसरा सिंगल बंदा आपकी बातें नहीं सुन पाएगा। यार ये वाली सेटिंग जल्दी से ट्राई करके अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना, तो जैसे आपकी साउंड प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी आप यू लोग हाँ बाबा की जय हो। यार जैसी वीडियो को मुझे फॉलो कर लेना। अल्लाह हाफिज।